बरसात आती है, मौसम खुशगवार होता है, मगर परिंदों के लिए खतरे की घंटी। गीलापन, नमी और गंदगी, ये सब बनाते हैं फंगल इन्फेक्शंस का खतरा। पिंजरा ऐसी जगह रखें जहां बारिश का पानी ना आए। नीचे ड्राई पेपर या लकड़ी का छोटा तख्ता जरूर रखें। गीला फर्श फौरी बदलें। परिंदे के पर गीले हों तो खुश्क करें, वरना सर्दी लग सकती है। खुराक में हल्दी का हल्का सा पानी और हफ्ते में एक बार गार्लिक वाटर कुदरती एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर रखता है। बर्तन रोज धोएं और हर हफ्ते पिंजरा डिसइंफेक्ट जरूर करें। अगर परिंदे वाकई आपका शौक है तो बरसात में सिर्फ मोहब्बत नहीं, हिफाजत भी जरूरी है। वीडियो पसंद आए तो दिल से लाइक करें।